दोस्तों मिली इन भाई साहब से जो कि चॉकलेट से दुनिया की कोई भी चीज बना देते हैं। लेकिन इन भाई साहब से आज एक लड़का कमेंट कर कहता है कि मुझे पता है तुम चॉकलेट से दुनिया की कोई भी चीज बना सकते हो। अगर तुम्हारे अंदर रियल टैलेंट है तो तुम मेरे लिए एक अंडा बनाकर दिखाओ जो देखने में एकदम रियल लगना चाहिए। यह सुनकर भाई साहब गुस्से से एकदम लाल हो जाते हैं और फिर चॉकलेट से अंडे को बनाने लगते हैं। लेकिन जब तक चॉकलेट से अंडा बन रहा है, अगर आपको चॉकलेट खाना पसंद है तो वीडियो को लाइक करो, और अगर आपको केक खाना पसंद है तो कमेंट करो। अगर इनमें से दोनों पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। तो दोस्तों जब ये भाई साहब अपना सारा काम खत्म कर लेते हैं तो कुछ ऐसा अंडा बनाकर तैयार करते हैं जो देखने में एकदम रियल लग रहा है।